हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि टेक्नो पॉप 5 LTE फ़ोन में आप लोग नो साउंड प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हो। अगर आपके पास एक टेक्नो पॉप 5 LTE फ़ोन है और इस फ़ोन में जो आपको नो साउंड प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है, आपके फ़ोन में अगर कोई भी साउंड नहीं आ रहा है गाइस, अगर आपके फ़ोन में किसी का कॉल आ रहा है या नोटिफिकेशन आ रहा है आपके फ़ोन में, लेकिन साउंड जो है वो आपके फ़ोन में नहीं आ रहा है, रिंगटोन भी नहीं बज रहा है, आपको कुछ सुनाई नहीं दे रहा है, तो कैसे आप लोग जी इस नो साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो गाइस। तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए। और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। नो साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस फोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद थोड़ा नीचे ही आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन का। तो इस साउंड एंड वाइब्रेशन के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही यहाँ पर एक डू नॉट डिस्टर्ब मोड का ऑप्शन होगा। अगर आपके फ़ोन में ये ऑप्शन ऑन है तो इसको ऑफ करना होगा, क्योंकि ये ऑन रहने से भी आपके फ़ोन में साउंड नहीं आएगा। तो इसको क्लिक करके बंद कर दीजिए। उसके बाद देख सकते हैं वॉल्यूम एडजस्ट करने के लिए यहाँ पर ऑप्शन है गाइस। तो इन सभी जो वॉल्यूम के एडजस्टेबल जो बटन है, इनको आपको फुल करके रखना है, क्योंकि एकदम कम रहेगा तब भी आपके फ़ोन में साउंड नहीं आएगा। तो इनको आप लोग इस तरीके से एकदम से फुल कर दीजिए। फुल करने के बाद यहाँ पर से आप लोग किसी भी रिंगटोन को जो है सेट कर लीजिए। अगर रिंगटोन नहीं लगा हुआ है तो रिंगटोन को सेट कर लीजिए। ऐसा करने से भी आपका नो साउंड प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद अगर इनकमिंग साउंड जो है कम आ रहा है आपका कॉल आने पर, तो इसको आप लोग ऑन कर दीजिए, इंक्रीज हो जाएगा आपका इनकमिंग कॉल साउंड। तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने टेक्नो पॉप 5 LTE फ़ोन में नो साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। तो कैसा लगा गाइस आप लोगों को ये वीडियो। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।